ऐसा क्या हुआ कि ये नया पंखा चलते चलते ही काम करना बंद कर दिया। ये सीलिंग फैन आया था मेरे पास जो कि काम नहीं कर रहा था। मैंने सीरीज से चेक करा तो सीरीज काम नहीं कर रही थी, तो मैं इसे अब जल्दी से खोलने लग जाता हूँ और खोल के चेक करता हूँ कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। पंखा खोलने के बाद पता चला स्टेटर तो बिल्कुल ओके है, वाइंडिंग ख़राब नहीं हुई। इसके जो कनेक्शन है वो ख़राब हो चुके हैं, तो मुझे इसके दोबारा कनेक्शन करने पड़ेंगे। जॉइंट के ऊपर कार्बन आ जाने के कारण कनेक्शन ख़राब हो जाते हैं। इसका इंसुलेशन साफ़ करने के बाद मैं दोबारा से कनेक्शन करने लग जाता हूँ। इसके दोबारा मैं 3 तार में ही कनेक्शन निकालने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे पेज को फॉलो नहीं करा तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं इस तरीके की और भी वीडियो डालता रहता हूँ। सही से कनेक्शन करने के बाद मैं इसे जल्दी से फिट कर देता हूँ, ताकि आपको दिखा सकूँ इस पहले जैसा काम कर रहा है या नहीं। कमेंट करके बताओ मुझे इस काम के कस्टमर से कितने रुपए लेने चाहिए।